हेलो प्यारे बच्चों, वेलकम टू इजी लर्निंग क्लासेस। आज की क्लास में हम 30 पक्षियों के नाम जानेंगे। बच्चों, ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर एक शांत पक्षी है। ये दाना और अनाज खाता है। ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया एक छोटी चिड़िया है। ये दाना और छोटे कीड़े खाती है। बच्चों, ये है पिकॉक। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये बारिश में नाचता है। ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख पानी में तैरती है। इसके जालीदार पैर होते हैं, जिससे ये पानी में आसानी से तैर सकती है। प्यारे बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन उड़ नहीं सकता। यह बहुत अच्छा तैरता है और ठंडे क्षेत्रों में रहता है। बच्चों, ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। ये उड़ नहीं सकता, लेकिन बहुत तेज दौड़ता है। ये है सीगल। सीगल को हिंदी में समुद्री चिड़िया कहते हैं। सीगल समुद्र के किनारे रहती है। ये मछलियाँ और छोटे समुद्री जीव खाती है। अरे बच्चों, ये है आइबिस। आइबिस को हिंदी में आइबिस कहते हैं। आइबिस के लंबे पैर और मुड़ी हुई चोंच होती है। ये तालाब, नदी और दलदली क्षेत्रों में पाया जाता है। ये है हॉक। हॉक को हिंदी में बाज कहते हैं। बाज एक शिकारी पक्षी है। इसकी नज़र बहुत तेज होती है। बच्चों, ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस या फ्लेमिंगो कहते हैं। इसके पंख गुलाबी रंग के होते हैं। ये एक पैर में खड़े रहने के लिए प्रसिद्ध है। ये है पेलिकन। पेलिकन को हिंदी में पेलिकन कहते हैं। पेलिकन की लंबी चोंच के नीचे एक बड़ी थैली होती है। ये मछलियाँ पकड़ के खाता है। देखो बच्चों, ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरे और रंगीन रंग का सुंदर पक्षी है। ये इंसानों की आवाज की नकल कर सकता है। ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। सारस लंबे पैरों और लंबी गर्दन वाला सुंदर पक्षी है। ये खेतों, नदी और तालाबों के आसपास रहता है। बच्चों, ये है हेरोन। हेरोन को हिंदी में बगुला कहते हैं। ये लंबी चोंच वाला सुंदर पक्षी है। ये खेतों और नदियों के आसपास रहता है। ये है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। कठफोड़वा अपनी मजबूत चोंच से पेड़ों के अंदर रहने वाले कीड़े खाता है। प्यारे बच्चों, ये है वीवर बर्ड। वीवर बर्ड को हिंदी में बया पक्षी कहते हैं। बया पक्षी घास और तिनकों से सुंदर घोंसला बनाता है। ये छोटे कीड़े खाता है। ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में ज़्यादा एक्टिव होते हैं। इन्हें रात में साफ साफ दिखाई देता है। बच्चों, ये है रॉबिन। रॉबिन को हिंदी में रॉबिन कहते हैं। यह एक सुंदर और छोटी चिड़िया है। ये फल, बीज और छोटे कीड़े खाती है। ये है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में राम चिड़ैया कहते हैं। राम चिड़ैया अपनी लंबी चोंच से मछलियाँ पकड़ती है। ये नदी, तालाब और झील के किनारे रहती है। बच्चों, ये है हूपो। हूपो को हिंदी में हुदहुद कहते हैं। हुदहुद के सिर पर सुंदर कलगी होती है। ये छोटे मोटे जीव, फल और बीज खाता है। ये है ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ या काली चील कहते हैं। यह एक शक्तिशाली शिकारी पक्षी है। ये बहुत ऊंचाई तक उड़ सकता है।
ये है मैना। मैना को हिंदी में मैना कहते हैं। यह एक सुंदर पक्षी है। ये इंसानों की आवाज़ की नकल कर सकती है। ये फल, बीज और छोटे छोटे दाने खाती है। बच्चों, ये है काइट। काइट को हिंदी में चील कहते हैं। यह एक शिकारी पक्षी है। ये अपने पंखों को लगातार खोल के आसमान में उड़ सकता है। प्यारे बच्चों, ये है कुक्कू। कुक्कू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल अपनी मधुर आवाज़ के लिए प्रसिद्ध है। ये पेड़ों पर रहती है और फल और बीज खाती है। बच्चों, ये है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी एक पालतू पक्षी है। ये अंडे देती है और दाना खाती है। ये है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड कहते हैं। ये दुनिया के सबसे छोटे पक्षियों में से एक है। ये फूलों का रस पीती है। ये है कैनरी। कैनरी को हिंदी में कैनरी कहते हैं। कैनरी एक सुंदर और छोटी पक्षी है। ये अपनी मधुर आवाज़ के लिए जानी जाती है। बच्चों, ये है रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा सुबह जोर से भाग देता है। इसके सिर पर लाल कलगी होती है। ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा काले रंग का पक्षी है। ये अनाज, फल और कई तरह के भोजन खाता है। प्यारे बच्चों, ये है क्वेल। क्वेल को हिंदी में बटेर कहते हैं। बटेर एक छोटा पक्षी है। ये ज़्यादातर जमीन में रहता है और छोटे मोटे कीड़े खाता है। वेरी वेल प्यारे बच्चों, आपने बहुत अच्छे से 30 पक्षियों के नाम सीखे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।